यह जंगल दुनिया के सबसे विविध जीवों का घर है। यहाँ आपको खूबसूरत मकाऊ, केमन्स और छोटे छोटे बंदर मिलेंगे, जो इस जंगल की खासियत है। इसके अलावा यहाँ पर मांस खाने वाले पिरारुको मछली, दुनिया का सबसे बड़ा और भारी सांप एनाकोंडा, सबसे जहरीली मेढक डार्ट मेढक और इस जंगल का सबसे खतरनाक शिकारी जैगुआर मिलेगा। लेकिन इस जंगल में सिर्फ पेड़ और जानवर ही नहीं होते, बल्कि इनके साथ ही यहाँ होता है बड़े बड़े घास के मैदान, ऊंचे ऊंचे पहाड़, खतरनाक उफनते झरने और विशाल मैंग्रोव्स। इस वीरान जंगल के बारे में आज आप ऐसी हैरान कर देने वाली हकीकत जानेंगे जो शायद आपने पहले कभी नहीं